बुधवार को नोएडा प्राधिकरण ने भूमाफियों के खिलाफ एक बड़ा एक्शन लिया है। नोएडा प्राधिकरण के अधिकारियों ने बताया कि लोकसभा चुनाव के मद्देनजर आचार संहिता का फायदा उठाकर भूमाफिया सेक्टर 115 गांव सोरखा में खसरा नंबर 14 और 15 पर अवैध तरीके से निर्माण करा रहे थे। अथॉरिटी के संज्ञान में आने के बाद प्राधिकरण की वर्क सर्कल 6 की टीम की अगुवाई में अवैध अतिक्रमण को बुलडोजर से ध्वस्त कर दिया गया। इस जमीन की कीमत करीब 30 करोड़ रुपए बताई जा रही है। यह अभियान अथॉरिटी की तरफ से आगे भी जारी रहेंगे।